देखो बच्चे, आज हम टूटी-फूटी सामान से जेसीपी और ट्रैक्टर बनाएँगे। तो आओ बच्चे, हम सब मिलकर ट्रैक्टर और जेसीपी बनाते हैं बच्चों। आओ बच्चों, हम सब मिलकर आज ये ट्रैक्टर और जेसीपी के टूटे-फूटे पार्टों से हम वापस से ट्रैक्टर और जेसीपी तैयार करते हैं। तो बच्चों, पहले हम ट्रैक्टर को तैयार करते हैं। तो बच्चों, हम ट्रैक्टर का पहले कवर लगा देते हैं। देखो बच्चों, हमने ट्रैक्टर का कवर लगा दिया है। इसको अच्छे से लगाना है बच्चों, कि ये दोबारा से ना निकले। तो ये हमारा कवर लग के तैयार हो गया है। इसको अच्छे से ऊपर से कस भी देते हैं बच्चों। अब इसको ये पार्ट पता नहीं बच्चों, ये ट्रैक्टर का है या किसका है, लेकिन ये लग नहीं रहा। तो इस पार्ट को हम छोड़ देते हैं बच्चों। ये पार्ट नहीं लगाएंगे, हम ट्रैक्टर की छतरी लगाते हैं। तो आओ बच्चों, अब हम ट्रैक्टर की छतरी को लगाते हैं। सही से पहले ट्रैक्टर की छतरी लगाते हैं, फिर पहले ट्रैक्टर को तैयार करके फिर हम जेसीपी भी तैयार करने हैं बच्चों। तो बच्चों, ये ट्रैक्टर की छतरी लग गई। अब ट्रैक्टर की ट्राली को हम असेंबल करते हैं। तो बच्चों, इसको अच्छे से ट्राली को अच्छे से असेंबल करेंगे, ताकि हम इसमें कुछ भी मिट्टी उट्टी डालेंगे तो वो निकले नहीं। तो बच्चों देखो, ट्रैक्टर की छतरी भी लग के तैयार होगी, ट्रैक्टर का कवर भी लग गया और ट्राली भी लग गई। अब ट्राली में टायर नहीं, तो बच्चों पहले हम टायर को डालते हैं, फिर उसके बाद हम जेसीपी तैयार करेंगे। तो बच्चों, ये ट्राली के टायर लगा दिए हमने। ये एक साइड का लगा, इसका टायर का ऊपर का कवर है वो भी लगाना है बच्चों, क्योंकि उसके बिना अच्छा नहीं लगेगा। तो हमने हमने ट्राली के टायर लगा दिए। अब हम ट्रैक्टर के टायर लगाएंगे। तो बच्चों, ये ट्रैक्टर के टायर लग के रेडी हो गए, लेकिन ये बहुत टाइट है, ये लग नहीं रहा है बच्चों, लेकिन बच्चे लगाते हैं। ये इतना टूटा फूटा है कि इसके टायर वगैरह सब मिट्टी में हो रहे हैं बच्चों। इसको बाद में धोएंगे, पहले हम इसको असेंबल करते हैं। तो ट्रैक्टर बनके तैयार हो गए बच्चों। ट्रैक्टर को हम एक साइड में खड़ा कर देते हैं और अब हम जेसीपी को असेंबल करते हैं। तो बच्चों, आप पहले जेसीपी की छतरी लगाते हैं। ये पार्ट जेसीपी में भी नहीं लग रहा है बच्चों, पता नहीं ये पार्ट किसका है। तो इसको छोड़ देते हैं। अब जेसीपी की छतरी लगाते हैं बच्चों। देखो, हम जेसीपी की छतरी लगाएंगे, सही से लगाएंगे। कैसे लगेगी? हाँ, ऐसे लगेगी बच्चों। इस छतरी को अच्छे से लगाएंगे। ये छतरी लग गई बच्चों। अब हम जेसीपी के टायर लगाएंगे। ये देखो बच्चों, ये टायर बड़े साइज़ के टायर हैं, क्योंकि जेसीपी में बड़े साइज़ के टायर डाले जाएंगे। तो पीछे के टायर बड़े टायर लगा दिए, अब हम आगे के छोटे टायर लगा रहे हैं। तो ये छोटे टायर भी लग के तैयार हो गए। अब बच्चों, हम जेसीपी के आगे और पीछे का जो मिट्टी डालने का होता है वो लगाएंगे। तो बच्चों, हम पहले आगे का लगाएंगे, फिर उसके बाद पीछे का लगाएंगे। तो पहले आगे का वो मिट्टी डालने का लगा देते हैं बच्चों। एक मिनट बच्चों, ये बच्चों, ये यहाँ पर लगेगा। इसको यहाँ पर अच्छे से, इसके जो स्क्रू हैं उनको अच्छे से कस दिए। देखो बच्चों, ये आगे का मिट्टी डालने का अच्छे से लग गया है। अब पीछे का लगा देंगे बच्चों। देखो बच्चों, अब पीछे का लग रहा है। ये पीछे का लगा दिया हमने। ये देखो बच्चों, ये जेसीपी पूरी बनके तैयार हो गई बच्चों। आगे का भी लग गया, पीछे का भी लग गया, लेकिन बच्चों अभी असेंबल किया है तो कोई पार्ट ऐसा भी हो सकता है जो दोबारा से ना निकल जाए। तो इसको चला के देखते हैं बच्चों। ये ट्रैक्टर का हैंडल रह गया था बच्चों, ट्रैक्टर में हैंडल भी लगा दिया हमने। जेसीपी और ट्रैक्टर दोनों तैयार हो गए बच्चों। दोनों को लगा के दोनों को साइड में खड़ा कर दिया। अब दोनों को चला के देखेंगे बच्चों कि अच्छे से चलते हैं या नहीं चलते हैं। पहले ये पार्ट तो बच्चों ना ट्रैक्टर में लगा है ना ही जेसीपी में लगा है। पता नहीं ये पार्ट किसी और का होगा बच्चों, या ये टूट गया होगा, इसलिए नहीं लग रहा बच्चों। ये पार्ट तो लगेगा नहीं बच्चे, नहीं लग रहा बच्चों ये। देखो बच्चों, ये कहीं पर भी नहीं लग रहा, अच्छे से सेट हो ही नहीं रहा बच्चों ये। देखो बच्चों, अपनी जेसीपी और ट्रैक्टर दोनों तैयार हो गए। तो बच्चों, अब हम ट्रैक्टर और जेसीपी दोनों को ट्रैक्टर के अंदर लोड करें। जेसीपी को ट्रैक्टर के अंदर लोड कर लेते हैं बच्चों। देखो, दोनों अच्छे से बन के तैयार हो गए बच्चों। देखो कितने मस्त लग रहे हैं, बहुत अच्छे से तैयार हो गए हैं ये बच्चों। तो बच्चों, अब हम जेसीपी और ट्रैक्टर को दोनों को अच्छे से तैयार कर लिए। अब जेसीपी को हम ट्रैक्टर के अंदर लोड करते हैं, कहीं लेके जाएंगे बच्चों इनको। तो बच्चों, जेसीपी अच्छे से लोड नहीं हो पा रही है ट्रैक्टर में। ये जेसीपी गिरने को है। ये देखो बच्चों, अपना ट्रैक्टर बन के तैयार हो गया। जेसीपी को लोड करके ये लेके जा रहा है बच्चों। लेकिन बच्चों, जेसीपी अच्छे से नहीं आएगी। तो जेसीपी को नीचे ही डाल देते हैं। और देखो बच्चों, जेसीपी कितनी मस्त जेसीपी बन गई। ये देखो बच्चों, ये मैंने बोला था ना कि इसका टायर अभी असेंबल अच्छे से नहीं हुआ बच्चों। देखो, ये इसका टायर निकल गया, तो इसको दोबारा से टायर को दोबारा से डालना पड़ेगा बच्चों। ये हम दोबारा से टायर को डाल रहे हैं बच्चों। इसका टायर को दोबारा से डाल दिया। अब की बात बच्चों, अच्छे से टाइट करके टायर को डालना है अपन को, वरना ये फिर